الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين فقال النبي صلى الله عليه وسلم المرء ما من أحب صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم میرے معزز مسلمان بزرگو عزیز بھائیو حرمت مسلمہ کی مقدس ماں اور بہنوں آج اللہ تعالیٰ نے سعادت عطا فرمائی کہ مفتی اعظم مفتی احمد رفیع عثمانی رحمت اللہ علیہ حضرت کے جنازے میں شرکت ہوئی ان بزرگوں کے جنازے میں شرکت ہم جیسوں کے لیے ذریعہ نجات ہے ہم اسے اپنے لیے نجات کا ذریعہ سمجھتے ہیں یقین جانیے ان لوگوں کی جو زندگیاں ہیں زندگیاں بھی قابل رشک ہیں اور ان کا یہ سفر آخرت بھی بڑا قابل رشک ہوتا ہے اس کائنات میں وہ ہستیاں بڑی خوش نصیب ہوتی ہیں جنہیں اللہ رب العزت اپنے دین کی خدمت کے لیے چن لیتا ہے اس کائنات میں اللہ کے ہاں وہ ہستیاں بڑی خوش نصیب ہوتی ہیں اور اللہ کے ہاں بڑی وہ قابل قدر ہستیاں ہوتی ہیں جنہیں اللہ اپنے دین کا علم دیتا ہے اور پھر ان کی زندگیاں اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما لیتا ہے ان کی زندگیاں ساری کی ساری اس فکر میں گزرتی ہیں کہ اللہ کا دین پھیل جائے زندہ ہو جائے محفوظ ہو جائے دین کا علم مسلمانوں کے بچوں کے سینوں میں آ جائے امت میں ایسے افراد تیار ہوں جو کل اللہ کے دین کے محافظ نہگبان دائی اشاعت کرنے والے بن جائے ساری زندگی اس فکر میں گزر جاتی ہے اور جب ان کے جنازے اٹھتے ہیں رشک آتا ہے ہزاروں حفاظ ہزاروں اہل علم سینکڑوں مشائخ سینکڑوں اللہ والے اطراف سے کھچی ہوئی آتے ہیں نہ ان کے پاس حکومتیں ہوتی ہیں نہ ان کے پاس اس قسم کے ذرائع ہوتے ہیں نہ ان کے پاس ایسے وسائل ہوتے ہیں زندگیاں چٹائیوں پہ گزرتی ہیں لیکن سلیم الفطرت لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت ہوتی ہے تو خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں میرے عزیزو ہمارے لیے بھی نصیب کی بات یہ ہے کہ اللہ ایسے بزرگوں کی اللہ ہمیں محبت دے دے قدر دے دے جو باقی ہیں اللہ ہمیں ان کی قدر دے دے محبت دے دے عظمت دے دے حضرت انس فرمان لگے رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ بیٹھے ہوئے تھے رضوان اللہ علیہ اجمعین ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ ایک آدمی کسی سے محبت کرتا ہو وَلَمْ يَلْحَقْ بِهِمْ محبت تو کرتا ہے لیکن ان سے الحاق نہیں ہے ایک مطلب تو یہ ہے کہ وہ زمانہ نہیں پایا جس زمانے میں وہ بزرگ گزرا ہے
जिस जमाने में वो हस्ती गुजरी है, मोहब्बत तो है लेकिन वो जमाना नहीं पाया, सोबत नहीं मिली। और एक और मतलब भी है जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हदीस का एक बड़ा इल्म दिया, तो उन्होंने फरमाया ये दूसरी बात ज्यादा सही है कि एक आदमी से अल्लाह के नेक बंदे से मोहब्बत करता है, लेकिन जो अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे दीन की खिदमत ले रहा है, उसकी जो सुबह शाम दीन की खिदमत में गुजर रही है, कुरान हदीस की खिदमत में गुजर रही है, उसका जो रातों का उठना है, उसकी जो तिलावत है, उसे जो अल्लाह ने दीन का दर्द दिया है, वो जो लोगों के अंदर ईमान की खैरात तकसीम कर रहा है, मोहब्बत तो मुझसे जैसा उससे है लेकिन मेरा अमल वैसा नहीं है, मेरा अमल वैसा नहीं है, उलम यलहक भी, तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे अमल की ये कमजोरी और तुम्हारे ये अमल की कोताही तुम्हारी ये मोहब्बत उसकी तलाफी कर देगी और तुम्हारा कल हशर उसी के साथ होगा जिससे तुम मोहब्बत करते हो। तुम्हारे अमल में जो कमी है ना, तुम्हारी ये मोहब्बत उसकी तलाफी कर देगी और कल जब तुम उठाए जाओगे तो उन्हीं के साथ होगे। अल मरउ मन अहब्बा, अतानस फरमाने लगे हमारे पास बैठने वालों को जितनी खुशी आज हुई ईमान के बाद, नेमत ईमान के बाद, इतनी बड़ी खुशी कभी नहीं हुई जब ये खुशखबरी सुनी। और फरमाने लगे मेरे दिल में आया कि मुझे तो अबू बकर उमर से बड़ी मोहब्बत है, मजे आ जाएंगे, कल मेरा मामला भी इन्हीं के साथ हो जाएगा। फरमाने लगे मेरे दिल में आया कि मेरी तो अबू बकर उमर से बड़ी मोहब्बत है रज़ी अल्लाह तआला, मेरा मामला भी उन्हीं के साथ होगा। वो घराने बड़े खुश नसीब होते हैं जिन घरानों में अल्लाह के नेक बंदों की मोहब्बत होती है, जिनके दिलों में उलमा की मोहब्बत होती है, जिनके दिलों में उलमा का एहतराम होता है, जिनके घरों में अहले इल्म का अदब होता है। यकीन जानिए ये नस्ल की, नई नस्ल की ईमान की हिफाजत का सबसे बड़ा जरिया है। अगर अपने बच्चों को दीनदारी पे रखना चाहते हो कि हमारे बच्चे दीन पे आ जाएं, तो इनके दिलों में दीन वालों की अजमत बिठा दो, मोहब्बत बिठा दो, एहतराम बिठा दो, अदब बिठा दो। ये पहला कदम है दीन पे आने का। और अल्लाह हिफाज फरमाए नमाजियों में, हाजियों में, घरों से अहले इल्म की, उलमा सुलहा की मोहब्बत उठ जाए, खतरा है इस घर में कोई दहरिया ना पैदा हो जाए, खतरा है इस घर में कोई ब्लादीन ना पैदा हो जाए। ज़ाहिर है जब उलमा की अजमत नहीं, मोहब्बत नहीं, एहतराम नहीं, अल्लाह माफ फरमाए, बुग्ज है, कीना है, बुराइयां हैं, खतरा यहां कोई दहरिया पैदा हो जाएगा, इसलिए कि वो दीन किससे सीखेंगे, किसकी सोहबत में जाकर दीन पढ़ेंगे, कहां सीखेंगे, किसकी बातों का असर लेंगे। जिनको जिनकी सोहबत का इसे असर लेना था उनकी तो अजमत ही नहीं है, उनकी तो मोहब्बत ही नहीं है, उनका तो एहतराम ही नहीं है। आप देखेंगे दहरियत और लादीनी और बेदीनी उन्हीं घरों में आती है जहां से ये नेकी खत्म हो जाती है, जहां से ये नेकी खत्म होती है। वही लोग मस्जिदों से दूर होते हैं, वही अल्लाह के घरों से दूर होते हैं, वही कुरान से दूर होते हैं, उन्हीं की जिंदगियां दीन से आरी और खाली हो जाती है। अल्लाह करीम क्या कह रहा है, कूनु मासादिकी, सच्चों के साथ रहो। उलमा फरमाते हैं हर वक्त सच्चों के साथ रहना तो मुश्किल है, मेरे लिए भी तकलीफ की चीज है, उनके लिए भी तकलीफ की चीज है,
कैसे हर वक्त उनके साथ रहूं? तो मतलब ये कि तुम्हारा दिल हर वक्त उनके दिल के साथ जुड़ा हुआ हो। सुभान अल्लाह, ये मैयत कल्बी है कि तुम्हारे दिल में हर वक्त उनकी मोहब्बत रहे, अकीदत रहे, अजमत रहे, एहतराम रहे। जब ये होगा ना, खुद बहुत उनकी जिंदगी की नकल तुम में आती रहेगी। उनकी जिंदगी की नकल आती रहेगी, हर वक्त उनकी मोहब्बत हो, उनका एहतराम हो, उनकी अकीदत हो, उनकी अजमत हो। जिनके दिलों में मोहब्बत, अकीदत, एहतराम होता है, गलती इनसे भी हो जाती है, लेकिन खात्मा बिलखैर इनका होता है, खात्मा बिलखैर पे होता है, तौबा की तौफीक हो जाती है। बातिल की सारी मेहनत क्या है? बातिल की सारी मेहनत ही यही है कि अवाम का ताल्लुक अहले इल्म से खत्म हो जाए। इसमें रखना पड़ जाए, इसमें दरारें पैदा हो जाए, इसमें गलतफहमी आ जाए, इनमें दूरियां पैदा हो जाए, फिर ये वो रेवड़ है कि कोई भी भेड़िया आके इन्हें उचक के ले जाएगा। नेहगेबान से ताल्लुक जो खत्म हुआ, नेहगेबान से ताल्लुक जो खत्म हुआ, फिर तो ये रेवड़ है कोई भी भेड़िया आके उचक के ले जाएगा। ये किसी की भी नजरियात कबूल कर सकता है, किसी की भी सोच ले सकता है, किसी भी बेदीन को अपना पेशवा बना सकता है। नेहगेबान जो खत्म हो गया, बातिल की सारी मेहनत इसी पर है। अगर किसी कौम को बेदीन बनाना है तो अहले इल्म से, अहले दीन से उनका रिश्ता तोड़ दो। और अल्लाह हिफाज़त फरमाए, अल्लाह हिफाज़त फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मन आद अली वलीयन फकद आदंतु बिल हर्ब। बुखारी की रिवायत है, फरमाया जिसने मेरे वली से को तकलीफ पहुंचाई, किसी आलिम रब्बानी को तकलीफ पहुंचाई, तो फिर सुनो मेरी तरफ से उसे ऐलान जंग। और आप जानते हैं जब जंगे होती हैं तो सबसे कीमती चीज जाया की जाती है। आप जानते हैं ना, जब जंगे होती तो सबसे कीमती चीज पे हमला होता है और सबसे कीमती चीज को नुकसान पहुंचाया जाता है। इस दुनिया में अल्लाह के यहाँ सबसे कीमती चीज ईमान है, सबसे कीमती चीज ईमान है। और जब कोई शख्स अल्लाह के नेक बंदों को तकलीफ और ईजा पहुंचाता है, अल्लाह उनसे ईमान सल्ब कर लेते हैं। ये उनकी सबसे कीमती चीज है रोए जमीन पर अल्लाह के यहाँ। आप कहेंगे अल्लाह की तरफ से ऐलान जंग है, ना इसका स्टेटस गया, ना उसका ओहदा गया, ना उसका मनसब गया, ना उसकी जागीरें गई, ना उसकी जमीनें गई, ना उसका कारोबार गया, ना उसकी मईशत गई, ना उसकी फैक्ट्रियां गई, और ना उसकी शोहरत गई, ना उसकी वाहवा गई। कैसा अल्लाह का ऐलान जंग है? अरे मियाँ, अल्लाह क्या इन चीजों की कोई हैसियत नहीं? अल्लाह क्या इस दुनिया में सबसे कीमती चीज ईमान है? ईमान नहीं रहता, ईमान की जिंदगी नहीं रहती। हर्ब है, फिर अल्लाह की तरफ से ऐलान जंग है। याद रखिए मेरे अजीजों, उलमा के लिए, अहलुल्लाह के लिए, सुलहा के लिए अपनी जबानों को बहुत मोहतात रखा करें। जिससे अल्लाह अपना दीन का काम ले रहा है ना, वो दीन की खैरात तकसीम करता है, कुरान हदीस की खिदमत कर रहा है, उम्मत के लिए, दीन के लिए अफराद तैयार कर रहा है। बहैसियत इंसान के उससे भी गलती हो सकती है, लेकिन याद रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके लिए परिंदे भी इस्तिग़फ़ार करते, इसके लिए समुंदर की मछलियां भी इस्तिग़फ़ार करती, इसके लिए बिलों में रहने वाली चिमटियां भी इस्तिग़फ़ार करती हैं। अरे मेरे अजीजों, उसके लिए तो सारी मखलूक इस्तिग़फ़ार कर रही है, उसकी तो बख्शिश हो जाएगी, मेरा क्या बनेगा?
उससे तो अल्लाह ये खिदमत ले रहा है दीन की। इंसान है, बशर है, गलती हो सकती है, खता हो सकती है, लेकिन उसकी नेकियां कितनी हैं। और फिर अल्लाह की इतने मखलूक उसके लिए दुआएं इस्तिगफार कर रही। बहुत मोहतात रखी जाए जबान। प्रोपेगंडे का दौर है, अल्लाह माफ फरमाए। बस वैसे तो किसी मुसलमान के लिए बदगुमानी बहुत बुरी है, लेकिन अब तो इमाम से भी बदगुमानी, उलमा से भी बदगुमानी, और उसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। सुना ऐसा है, मैंने सुना ऐसा है। अरे मियां, जिससे सुना है क्या वो कोई फरिश्ता आया तुम्हारे पास? क्या बाकी चीजों पर भी उस पर एतमाद करते हो? और बदगुमानी, बस औकात उसके फरिश्तों को भी खबर नहीं होती और इसने कहानी घड़ी होती। हालांकि जराए अबलाग के बारे में हमारा अपना अपनी राय क्या है, फासिक फाजिर झूठ, लेकिन जब सुनते हैं तो यकीन कर लेते हैं। राय कायम कर लेते हैं। तो बहुत मोहतात किसी आलिम दीन के लिए, किसी अल्लाह के वली के लिए, किसी अल्लाह के नेक बंदे के लिए, किसी दीनदार के लिए अपनी जबाने बहुत मोहतात रखे। हाँ, खुशनसीबी है, ये हमारी सआदत है, ये हमारी और हमारी औलादों की दीनदारी का जरिया है कि हमें अल्लाह किसी आलिम दीन की मोहब्बत दे दे, अकीदत दे दे, एहतराम दे दे, मोहब्बत दे दे। अब यकीन जानिए, इस गए गुजरे दौर में भी अगर कहीं सही दीनदारी नजर आएगी तो आपको नजर आएगा उनमें उलमा की मोहब्बत है। इस गए गुजरे दौर के अंदर भी उनके दिलों में उलमा का एहतराम है। किसी आलिम की उस पर मेहनत है, उसके असरात हैं, इसलिए रंग चढ़ा हुआ है, इसलिए कि मोहब्बत एक ऐसी चीज है जहां सच्ची मोहब्बत होती तो पैरवी हो जाती है, इत्तिबा हो जाती है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने सच्ची मोहब्बत का मियार यही बताया है, सच्ची मोहब्बत का मियार यही बताया। अनस से फरमाने लगे, अनस बेटे, या बुनैया इन तक़दर अन तुस्बिहा व तुमसिया व लैसा फी क़ल्बिका ग़िश्शुन लि अहदिन फ़फ़अल व ज़ालिका मिन सुन्नती व मन अहब्बा सुन्नती फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान्नमा फ़िल जन्ना। अनस बेटे, अगर तुझसे ऐसा हो सके कि तेरी सुबह शाम यूं गुजरे, तेरी सुबह शाम यूं गुजरे कि तेरे दिल में किसी का किसी की खोट ना हो, किसी के लिए कीना ना हो, किसी के लिए बुग्ज़ ना हो, इन तकदीर आसान नहीं है। यकीन जानिए, नफल पढ़ना आसान, उम्रे हज करना आसान, सदका खैरात करना आसान, अपना दिल इस गंदगी से पाक रखना आसान नहीं। तभी तो अल्लाह के नबी फरमाना है, इन तकदीर, अगर तुझे कुदरत हो तो, इसलिए कि इस पे कुदरत आसान नहीं कि तेरे दिल में ये गंदगी ना हो, कीना, बुग्ज, हसद। और फरमाया, वदालिका मिन सुन्नती, मेरी आदत तो यही है, मेरी सुन्नत तो यही है, मेरा तरीका तो यही है, मेरा दिल साफ रहता। सुभान अल्लाह, मेरा दिल सबके लिए साफ रहता। और फरमाया, वमन अहब्ब सुन्नती फकत अहब्बनी, मेरे से मोहब्बत का मेयार क्या है, मोहब्बत सच्ची है, इसका मेयार क्या है, उसको मेरे तरीके से मोहब्बत होगी, मेरी अदाओं से मोहब्बत होगी, मेरे तौर तरीकों से मोहब्बत होगी। तो अगर किसी अल्लाह के नेक बंदे से, आलिम रब्बानी से, अल्लाह के वली से मोहब्बत होगी
तो उसकी नकल भी आएगी, उसकी नकल जरूर आएगी। मोहब्बत अमल लेके आती है, कि मोहब्बत इताअत लेके आती है, मोहब्बत फरमाबरदारी लेके आती है। मियार यही है अगर मोहब्बत में सच्चा है। एक आदमी बैतुल्ला के पास रहता हो, महीनों सालों वहां सफाई करता हो, वापस अपने मुल्क जाए तो नमाज गैब, साला साल बैतुल्ला को देखा, उसके पास रहा, 40 साल के बाद वापस आया, नमाज कोई नहीं। क्यों भाई? उसने सफाई जरूर की, बैतुल्ला में जरूर रहा, लेकिन उसके दिल में मोहब्बत और अकीदत बैतुल्ला की नहीं थी। और एक बूढ़ा आदमी 80 साल का पूंजी लेके जाता है, एक ही नजर से अल्लाह का वली बन जाता है, इसलिए कि उसकी नजर में मोहब्बत और अकीदत का जज्बा मौजूद है। अरे मेरे अजीजो, किसी अल्लाह के नेक बंदे की सोहबत मिल जाए और अकीदत और अजमत मौजूद हो, दिल की दुनिया बदल जाती है, बहुत कुछ बदल जाता है। लेकिन अगर इस मोहब्बत और अकीदत के बगैर है, फिर रंग नहीं आता, फिर रंग नहीं आता। एक आदमी 80 साल का बूढ़ा है, जिंदगी भर की पूंजी इकट्ठी की, बैतुल्ला को देखता है लेकिन अकीदत और मोहब्बत के साथ देखता, उसकी चौकड़ पे पहुंचता है मोहब्बत और अकीदत के साथ, सब कुछ अंदर से बदल जाता है। एक ही सोहबत, एक ही नजर उसे विलायत तक पहुंचा देती है, मोहब्बत और अकीदत। आप तजुर्बा कर लीजिए, किसी से आपको दिली मोहब्बत और अकीदत हो, उसकी बातें आपके दिल पे असर करेंगी। आपको यूं महसूस होगा जैसे ये बात मेरे लिए है और मेरी ये जरूरत थी और मेरी दवा है, ये इसमें मेरे लिए शिफा का सामान है। मोहब्बत और अकीदत हो, फिर सादा सी बातें, सीधी सादी बातें जिंदगी बदल देती, जिंदगी बदल देती है। अल मरु मा मन हब, जिससे मोहब्बत हो हशर तुम्हारा उसी के साथ। तो खुश नसीबी है ना, अल्लाह वालों से मोहब्बत हो, दीन की खिदमत करने वालों से मोहब्बत हो, उलमाए रब्बानी जीन मोहब्बत हो, खुश नसीबी है। और यकीन जाने बुजुर्ग तरीन हस्तियां हैं जिन्हें अल्लाह अपना इल्म दे और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें अपनी दीन की खिदमत के लिए चुन ले। ये पैगंबर का काम है, ये नबियों का काम है। वअल्लमा कमा लम तकुन तालम, ये अल्लाह इल्म देता है नबी को। ये इल्म इंसानों की बस की बात नहीं, ये बराए रास अल्लाह देता है। अहकामात का इल्म, हलाल हराम का इल्म, जायज नजायज का इल्म, अकायद का इल्म, इबादात का इल्म, ये अल्लाह देता है। ये बराए रास अल्लाह की तरफ से आता है और ये इल्म सिर्फ मुसलमानों की खसूसियत है। बाकी सारे इल्म तो सबके पास है ना, डॉक्टर तो सब बनते हैं, इंजीनियर सब बनते हैं, ये सारे फनून सबके पास है। मुसलमानों की भी जरूरत है लेकिन वो सबके पास है, काफरों के पास भी है, मुशरिकों के पास भी है, हिंदुओं के पास भी है, सिखों के पास भी है, ईसाइयों के पास भी है, लेकिन अल्लाह का आया हुआ इल्म मुसलमानों की खसूसियत है जो उन्हें उनके नबी के वास्ते से मिला। ये मुसलमानों की खसूसियत है जो उन्हें उनके नबी ने दिया है। और किसी को अल्लाह ये इल्म दे और फिर जिंदगी इसके लिए कबूल कर ले,
अहलुल्लाह से, अहले इल्म से मोहब्बत, अकीदत, इसमें दीन की हिफाजत है, इसमें दीन की तरक्की है, इनकी सोहबत में ईमान मिलता है, ईमान बचता है। ईमान की कीमत क्या है? ईमान की कीमत क्या है? मिल उल अर्दी ज़हबा, मिल उल अर्दी ज़हबा, सुभान अल्लाह। कुरान ने ईमान की कीमत बताई है कि जब ईमान के बगैर रहने वाले वहां जब उन्हें अजाब सामने आएगा, अजाब सामने आएगा, तो वो कहेंगे अगर आज हमारे पास पूरी दुनिया के बकदर सोना होता, एक पहाड़ नहीं, दुनिया में जितने पहाड़ हैं ये सोने के नहीं, जमीन का चप्पा चप्पा पहाड़ों से, और वो भी सोने के, और वो भी पहाड़ इतने बुलंद के आसमानों को छूने लगे, इतना सोना होता तब भी अजाब से निजात नहीं। अब पता चलेगा ईमान की क्या, ईमान क्या दौलत है। ईमान जिसके पास होगा उसको अजाब से निजात मिल जाएगी। तो मेरे अजीजों पता लगा ईमान की कीमत, एक सोने का पहाड़ नहीं, दुनिया भर के सोने के पहाड़ नहीं, जमीन का चप्पा चप्पा सोने का, और इतने बुलंद पहाड़ के आसमानों को छूने लगे, ईमान की दौलत उससे बढ़कर। ये कहां मिलती है? इस कहां बचती है? इसकी हिफाजत कहां है? अहले इल्म के सोबत से, अल्लाह वालों के सोबत से, नेक सोबत से ये दौलत बचती है। मिल उल अर्दी ज़हबा, कि दुनिया भर के सोने के बहार भी इस दौलत के बराबर नहीं हो सकते। इसका अल्लाह की तरफ से पैगाम है, कूनू मास्सादिकीन, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मास्सादिकीन, ईमान वालो, ईमान बचाना है, तकवा बचाना है, फिर इन लोगों की सोबत में रहो, इनका साथ रहो। और मैंने अर्ज किया हर वक्त तो साथ रहना मुश्किल है, मुमकिन ही नहीं है। दिल में मोहब्बत साथ रखो, अकीदत साथ रखो, अजमत दिल में रखो। जब किसी की मोहब्बत होती है तो ख्याल तो वैसे ही रहता है। आजकल जो झूठियां मोहब्बतें हैं, हर वक्त उसी का ख्याल रहता है, और अगर अल्लाह के नेक बंदों की मोहब्बत आए तो ख्याल रहता है, ध्यान रहता है। और फिर सब कुछ बदलने लगता है, सब कुछ बदलने लगता है। तो उलमा की अजमत, एहतराम, अदब, ये खुश नसीब लोगों की बात है जिन्हें अल्लाह नसीब फरमाता, जिनके औलादों को अल्लाह अता फरमाता। यकीन जानिए हमारी बेदीनी का सबसे बड़ा जरिया मसाजिद से दूरी होने का जरिया, हाँ, बातिल की आज ये मेहनत अपना असर दिखा रही, फासले बढ़ गए, फासले बढ़ गए, दूरियां हो गई, मुसलमान प्रोपेगेंडे का शिकार हो गए। हाँ, कहते हैं बेचारे क्या करें, अब वैसे उलमा भी तो नहीं रहे, वैसे उलमा भी तो नहीं रहे। अच्छा भाई, डॉक्टर पहले किसे डॉक्टर ने, अब किसे कंप्यूटर से इलाज करवाओगे? अब कंप्यूटर से इलाज करवाएंगे क्या? पहले से डॉक्टर नहीं रहे क्या करेंगे? कंप्यूटर से इलाज करवाएंगे?
क्या करते हैं फिर? तलाश करते हैं ना, तलाश करते हैं, कराती डॉक्टर से इलाज है लेकिन अच्छा तलाश करते हैं, करते नहीं करते? ऐसा तो हो ही नहीं सकता। क़यामत तक उलमाए रब्बानी मौजूद रहेंगे। हम दुआ करते हैं ना अल्लाह से, हम दुआ करते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम नसीब फरमा। ये दुआ अल्लाह ने हमें क़यामत तक के लिए सिखाई है, हमेशा ये दुआ किया करो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, ए अल्लाह उन लोगों का रास्ता जिन पर तेरा इनाम है। अब अल्लाह का किन लोगों पे इनाम है? अन्नबीयीन, अस्सिद्दीकीन, अश्हदा, अस्सालिहीन। देखिए हर नबी सालिह है, हर सिद्दीक भी सालिह है, हर शहीद भी सालिह है, तो दुआ मुख्तसर हो गई। सिरात सालिहीन, एला में सालिहीन का रास्ता दे दे, हमें सालिहीन का रास्ता दे दे। अब सालिहीन हैं कौन से? गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिम, मग़ज़ूब कहते हैं जिनके पास इल्म था अमल नहीं था। ज़ालिम वो थे जिनके पास, जो अपनी जहालत की वजह से गुमराह हो गए। तो सालिहीन वो हुए जिनके पास इल्म भी सही है और जिनके पास इल्म के साथ साथ अमल भी सही है। मग़ज़ूब किसे कहते हैं? जिसके पास इल्म है अमल नहीं। ज़ालिम वह है जो अपनी जहालत की वजह से गुमराह हुई है। सालिहीन उसे कहते हैं, सालिह उसे कहते हैं जो क़यामत तक रहेगा वो आलिम रब्बानी, जिसका इल्म भी सीखो मोहम्मद रसूलुल्लाह तक पहुंचता हो और जिसका अमल भी मोहम्मद रसूलुल्लाह तक पहुंचता हो, जिसके इल्म की बुनियाद भी नबी का इल्म और जिसके अमल की बुनियाद भी नबी की सुन्नत, ये सालिह है और ये क़यामत तक रहेगा। और हम अल्लाह से यही तो कहते हैं, अल्लाह ऐसे आलिम रब्बानी के रास्ता हमें दे दे, इनके साथ हमें कर दे, इन्हीं के साथ रहकर हमें हिदायत का नूर हमें मिलेगा। इन्हीं की सोबत से मिलेगा। तो बहुत एहतियात हो, कोई ऐसी बेअदबी ना हो, गुस्ताखी ना हो, बदगुमानी ना हो, हमेशा हुस्ने ज़न रखें। आम मुसलमानों के लिए भी हुस्ने ज़न रखें और ख़ास तौर पे अहले इल्म के लिए, अहले दीन के लिए, हमेशा हमारे दिल में उनका एहतराम और मोहब्बत। मुसलमानों के लिए गीबत बुरी बात है, लेकिन अगर आपने किसी अहले इल्म की गीबत की, लहूमुल उलमाए मस्मूमा, उलमा का गोश्त बड़ा जहरीला होता है, बड़ा जहरीला होता है। अगर गीबत करोगे, गोश्त खाओगे, रूहानियत मर जाएगी, बातिन तबाह हो जाएगा, बड़ा जहरीला होता है। तो जबानें बहुत मोहतात हों। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ से कही, अल्लाहुम्मा इन्नी असलुका हुब्बक व हुब्ब मन युहिब्बु, सुभान अल्लाह, अल्लाह अपनी मोहब्बत दे दे और अपने प्यारों की मोहब्बत दे दे। अपनी भी मोहब्बत दे दे, अपने प्यारों की भी मोहब्बत दे दे। अल्लाह से ताल्लुक हो और अल्लाह वालों से भी ताल्लुक हो, अल्लाह से भी मोहब्बत हो और अल्लाह से मोहब्बत करने वालों से भी मोहब्बत हो, अल्लाह की दीन की खिदमत करने वालों से भी मोहब्बत हो, उनकी भी कदर हो। यकीन जाने दीन की कदर आ जाए ना तो दीन वालों की कदर आ जाएगी, जो दीन की चौकीदारी कर रहे हैं, दीन की हिफाजत कर रहे हैं, जिन्होंने जिंदगियां दीन की खिदमत के लिए वक्फ कर रखी है। बहुत अच्छा कमा सकते हैं, बड़े ज़हीन लोग हैं, गजब का हाफजा होता है, गजब का हाफजा होता है,
गैर मामूली सलाहियतें होती हैं, लेकिन वो अपनी सआदत समझते हैं कि ये सारी सलाहियतें और ये हाफजा और ये ज्यादत अल्लाह के दीन पे लग जाए, अल्लाह के दीन की खिदमत पे लग जाए। तो ऐसे लोगों की जिंदगियां यकीन जाने काबिल रश्क होती हैं और इनका दुनिया से जाना भी काबिल रश्क होता है। हमने तो अपने सारे इन बुजुर्गों को देखा है, सुभान अल्लाह, ऐसे शहाना जनाजे होते हैं कि रश्क आता है। और आप जिनके आप ज़राए अबलाग मीडिया पे जो आप जिस मखलूक को आप सुनते देखते होंगे, जब इनके जनाजे होंगे तो आपको देख ले क्या हाल होता है। और बेचारे जो आते भी हैं, बस औकात उनको जनाजे की दुआ भी नहीं आती। बजायर आपको उनको स्क्रीनों पे बड़ी उनकी शोहरत हो रही होती है, ज़राए अबलाग पे बड़ा उनका शोहरा होता है, नाम होता है, लेकिन जब जाते हैं तो कोई नहीं पूछता, कोई नहीं पूछता। और ये अल्लाह वाले तो ऐसे हैं, सुभान अल्लाह, अपने लिए इतना बड़ा जखीरा छोड़ के जाते हैं, उलमा की शक्ल में, तलबा की शक्ल में, हुफाज की शक्ल में, दीन के खुद्दाम की शक्ल में, नेकियों की फैक्ट्रियां छोड़ के जाते हैं, कमाई करके जाते हैं। और ये इनके शागिर्द ये अपने असाज़ा से रूहानी वालिद की तरह मोहब्बत करते हैं, रूहानी वालिद समझते हैं, हमेशा अपनी दुआओं में और नेकियों में याद रखते हैं। अजीब अकीदत का मंजर होता है, मोहब्बत का अंदाज। हमारे मुरब्बी, हमारे उस्ताद हज़रत शेख़ुल हदीस मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा हमारे इदारे में तशरीफ लाए। हजरत की उम्र बहुत बड़ी थी, व्हील चेयर पे, जैसे गाड़ी से उतरे और व्हील चेयर पे बैठे तो आगे कमरे में जाना था, हर एक ने कोशिश की हम व्हील चेयर उठाएं। तो मैं अपने साथियों से कह रहा था, देखो ये बूढ़े चटाइयों पे जिंदगी गुजरी है, जेब भी खाली है, लेकिन हर एक इनकी खिदमत को अपनी सआदत समझता है। और दूसरी तरफ कोई बाप बूढ़ा हो जाए जिसने अपनी सारी जिंदगी अपनी औलाद को दुनिया पे लगाया हो और फिर बीमार हो जाए, तो वो छुपता फिरता है कहीं बाप बुला ना ले, कहीं बाप बुला ना ले, कहीं काम ना करना पड़े। और ज्यादा ही बोझ समझते तो उसको नर्सरों के हवाले कर देते, अस्पतालों के हवाले कर देते, वक्त नहीं है इसके पास। मैं अर्ज कर रहा हूं, ये बूढ़े होते, ये जितने बूढ़े होते इतने ज्यादा कीमती होते, इतनी इनकी इज्जत बढ़ती है, इतनी इनकी महबूबियत बढ़ती है। ओहदे वाला, मनसब वाला, पैसे वाला जितना बूढ़ा होता है बेकीमत हो जाता है, जेब जो खाली हो गई, ओहदा जो नहीं रहा, सलाम भी कोई नहीं करता, घर की मासी भी नहीं पूछती, पता है इसके पास है कुछ नहीं। और ये ऐसे लोग होते हैं जिनकी जिंदगी दीन पे लगती है, दीनी उलूम पे लगती है। जितने बूढ़े होते हैं इतने कीमती बनते हैं, इतनी इज्जत बढ़ती है, इतना ही महबूबियत में इजाफा होता है। ये तो अल्लाह हमें दुनिया में दिखाता है, आखिरत में तो अल्लाह अपने शायर शान इन्हें नवाजेंगे। तो मेरे अजीजों, अल्लाह के नेक बंदों से मोहब्बत करें, उलमा की कदर करें, एहतराम दिल में लेके आए, क्या पता अल्लाह हमसे राजी हो जाए और ये मोहब्बत हमारी पसंद आ जाए तो हमारी औलादों में भी अल्लाह किसी को अपने दीन के लिए चुन ले, हमारी भी नसीब जान जाए। ये किस्मत वालों की बात होती है, किस्मत वालों की बात होती है। लोग मसौकात दीन की खिदमत करने वालों की मदद करते हैं, तआवुन करते हैं, मदद करते हैं, तआवुन करते हैं। एक मदद वो होती है, तआवुन वो होता है, खिदमत वो होती है जो एक बीमार का की जाती है, बीमार की जाती है। तआवुन वहां भी होता है, खिदमत वहां भी होती है, मदद वहां भी होती है, लेकिन दिल में क्या होता है,
कहीं बीमारी हमें ना लगे, हमें बीमारी न लगे। खिदमत वहां भी हो रही होती है, तावन वहां भी हो रहा होता है, मदद वहां भी हो रही होती है, लेकिन नीयत क्या होती है? बीमारी हमें ना लगे। जज्बा क्या होता है? बीमारी हमें ना लगे। तो ऐसी खिदमत उलमा की ना हो, दीन वालों की ना हो, दीन की खिदमत वाली ना हो कि ये बीमारी कहीं इल्म की हमें ना लग जाए। हाँ, फिर तो कभी भी नहीं आएगा इल्म घरों में, फिर तो औलादों में कभी इल्म नहीं आएगा। और एक खिदमत यह है, तआवुन यह है, मदद यह है कि ये खुश नसीब लोग हैं, हम नहीं कर सके, चलो हम इनकी खिदमत भी कर सके, कल हमारा भी कहीं शुमार इनके साथ हो जाए। अगर इस जज्बे के साथ खिदमत करोगे तो उम्मीद है आपकी औलादों में अल्लाह किसी को कबूल करे। अगर इस जज्बे के साथ करोगे तो कि ये खुश नसीब है, इनका इंतखाब हो गया, हमने जिंदगियां गुजार दी, कल माशर में कहीं हमारा भी इनके साथ शुमार हो जाए, इस जज्बे के साथ करेंगे तो अल्लाह औलाद को कबूल कर लेगा। फिर उसकी बरकतें आपको जिंदगी में देखेंगे, अपनी औलादों में देखोगे, नस्लों में देखोगे। बस औकात आदमी दीन वालों की, दीन की खिदमत करने वालों की किसी मदरसे में तआवुन कर रहा होता है, पैसे भी दे रहा होता है, तआवुन भी कर रहा होता है, लेकिन वो तआवुन ऐसा होता है जैसे बीमार की तरह तआवुन होता है कि बेचारों के पास खाने के लिए नहीं है, पीने के लिए कुछ नहीं है, गरीब लोग हैं, चलो इनकी खिदमत कर लो। ये ऐसी खिदमत है जैसे बीमार के साथ, क्या आदमी उसके साथ भी खिदमत करता है, तआवुन करता है, लेकिन क्या होता है? जज्बा बीमारी ना लगे। और एक ये कि इन तुलबा की, इन इल्म वालों की इसलिए खिदमत कर रहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अपना मेहमान कहलाया, अल्लाह की मखलूक इनके लिए दुआएं खैर करती है, फरिश्ते इन पे रश करते हैं, फरिश्ते इनको इज्जत देते हैं, ये खुश नसीब लोग हैं। अगर आप इस नजर से देखेंगे, ये मोहब्बत भरी नजरें आप इन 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 वालों पर, तलबा पे डालेंगे, फिर आपके नसीब जाग सकते हैं, फिर आपके नसीब जाग सकते हैं, आपकी किस्मत जाग सकती है कि हो सकता है अल्लाह आपके खानदान में कोई ऐसा पैदा कर दे जो नबी के काम वाला हो जाए, जो नबी के काम वाला हो जाए, फिर हो सकता है। अगर रश की नजर डालोगे, मोहब्बत की ये नजर डालोगे, फिर उम्मीद है। तो मोहब्बत हो इनसे, और हमने ये देखा है मेरे अजीजों, तजुर्बा किया, वल्ला तजुर्बा किया, जिन्होंने सच्ची दिल से मोहब्बत की उनकी जिंदगियां बदली, उनकी जिंदगियां बदली और उनकी औलादों की जिंदगियां बदली। मैं नाम नहीं लेता, मुझे याद है हम जब यहाँ आए तो सबसे पहले एक नौजवान था माशाल्लाह, उसकी जिंदगी बदली और उसने दाढ़ी रख ली। उससे ताल्लुक इतना था, मोहब्बत का ताल्लुक इतना था कि एक दिन उस नौजवान था बेचारा माहौल ऐसा था, दाढ़ी काट के लाया, तो मैंने उससे सख्त नाराजगी का इजहार किया। मुझे पता है मोहब्बत इतनी है कि ये नाराजगी बर्दाश्त नहीं करेगा, और रो पड़ा, रो पड़ा, और उसने तौबा कर ली, उसकी जिंदगी बदली, उसकी जिंदगी बदली। तो उसका भाई हाफिज भी बना, आलिम भी बना, उसके वालिद भी दीनदार हो गए, घर में भी शरीयत के मुताबिक पर्दा हो गया, उस नौजवान की शादी हुई, घर वाले भी पर्दे वाले, उसका बच्चा हुआ, बच्चा भी हाफिज बन गया। हम तो कुछ नहीं थे और नहीं अब कुछ हैं, लेकिन उसके ख्याल में था कि हम दीनदार हैं, और उस दीनदारी की वजह से उसने हमसे मोहब्बत की, अल्लाह ने उसके घर की काया पलट दी, जिंदगी बदल दी। तो ये सच्ची मोहब्बत अकीदत रंग लाती है, रंग लाती है।
अपना असर दिखाती, इसलिए कि मोहब्बत जहां सच्ची होगी इताअत होगी और उसकी बात असर करेगी। बदलेंगे घर, इसलिए अगर बच्चों को दीनदार बनाना है ना मेरे अजीजों, तो उलमा की मोहब्बत बिठाओ, उलमा की खिदमत कराओ, उलमा का अदब उनके अंदर पैदा करो। और कभी अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कोई मनफी चीज दीनदारों की अपने बच्चों के सामने ना आने दो, दीनदारों की मनफी तस्करे अपने बच्चों के सामने ना आने दो, बदगुमान हो जाएंगे, दूर हो जाएंगे, मस्जिद से दूर हो जाएंगे, दीनदारों से दूर हो जाएंगे और उनका दीन चौपट हो जाएगा, कहीं की नहीं रहेंगे। उनके दिलों में अदब एहतराम, उनसे इनकी खिदमत करवाएं, उनके सामने अच्छे तस्करे करें। तो इंशाअल्लाह वो दीनदार बन जाएगा। तो हमेशा इसकी फिक्र रहे मेरे अजीजों, कोई ऐसा अमल, कोई ऐसा तर्ज अमल, कोई ऐसी जबान से बात कि अल्लाह के नेक बंदों के बारे में मेरी जबान से गलत निकले, अल्लाह माफ कर, अल्लाह ताला माफ कर। और ऐसे माहौलों से भी अपने आप को दूर रखें, अपने बच्चों को दूर रखें जो उलमा के बारे में बदगुमानी पैदा कर, जिनकी सोहबत में बैठने से, जिनके तस्करों में बैठने से, जिनकी किताब पढ़ने से, जिनके वाज सुनने से, जिनकी तकरीरें सुनने से अहले इल्म से बदगुमानी होती है, वो जहरे कातिल हैं, वो हकीकत में दीन दुश्मन हैं, बेरूपियां हैं। इसलिए कि जिनसे मुझे दीन मिलना है वो मुझसे उनसे दूर कर रहा है। तो हमेशा अल्लाह ताला से ये दुआ किया करें, अल्लाहुम्मा इन्नी नसलुका हुब्बक व हुब्बा मन युहिब्बु, अल्लाह अपनी मोहब्बत दे दे और अपने प्यारों की मोहब्बत दे दे, उनकी अकीदत दे दे, उनका एहतराम दे दे, उनका अदब दे दे। और किसी के बारे में कोई खता देखी, गलती देख ली, कोई कोताही देख ली, तो अपने दिल को समझाएं, हमसे तो फिर भी नेक है, हमारे से ज्यादा नेक है, तो इनके पास वैसे ही ज्यादा है, इनको तो वैसे ही अल्लाह ने दीन के लिए कबूल कर रखा है, कितनी खिदमत दीन की ले रहा है अल्लाह इनसे, और फिर अल्लाह की कितनी मखलूक इनके लिए वैसी माफियां कर इस्तगफार कर रही है, उसकी तो बख्शिश हो जाएगी, उसकी गलती तो धुल जाएगी। अपने दिल को समझाएं ताकि आपका दिल हमेशा नेक लोगों से, उलमा से हुस्न जन रखने वाला हो, हुस्न जन रखने वाला हो, बदगुमानी से बचने वाला हो। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भाई अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अब मैं सोच रहा था ये बात भी इन्हीं बुजुर्गों की बरकत से, देखो दुनिया से चले गए लेकिन आज उनके जनाजे ने हमसे ये बात खिलवा दी हैं, आज उनके ये जाना भी हम सबके लिए नसीहत का सामान हो गया, हम सबके लिए दर्स बन गया। तो ये खूबसूरत जिंदगियां हैं जिनका जीना भी दीन पे आने का जरिया है और जिनका दुनिया से जाना भी सुभान अल्लाह हमारे लिए नसीहत का सामान है, हिदायत का सामान है। भाई अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ कहा सुना अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कुल्लु व लकल शुक्रु कुल्लु, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कुल्लु व लकल शुक्रु कुल्लु, سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم, سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم, عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته, اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك, اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك, يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين, يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.